आपने कभी किसी को उबासी लेते हुए तो दिखा ही होगा, तो जरा बच के रहना, क्योंकि ये चीज वायरस से भी ज्यादा तेजी से फैलती है। क्या बात कर रहे हैं? हाँ सच में, साइंटिस्ट कहते हैं उबासी इतनी कंटेजियस होती है कि सिर्फ किसी को उबासी लेते हुए देख लो तो आपका दिमाग बोलेगा Oh my God! लेकिन असली सवाल ये है कि ये बेइज्जती वाला सिस्टम हमारे बॉडी में आया कहाँ से। जब आपका दिमाग ज्यादा काम करके हीट हो जाता है तब बॉडी इमरजेंसी में उबासी एक्टिवेट करती है। उबासी लेते वक्त ठंडी हवा अंदर जाती है और दिमाग थोड़ा कूल हो जाता है, यानी टेक्निकली उबासी आपके ब्रेन का सस्ता वाला एसी है।